नयदम सरमा के, के पर जब भी गुफ्तु की जाएगी उस वक्त ये पेशा नज़र रखना चाहिए की येम की जितनी कसरत बयान की जाए ये के मुकाबले में हरगज नहीं होती इसलिए कि ये जितना भी सल्लल्लाहु अलैहि सल्ला का कुल्ली एतबार से है जिस याद पर मुश्तमिल है यह सारा का सारा अल्लाह तबारक वाल का अदा किया हुआ है और, और अल्ण अल्ण इल्म शरीफ इमाम लिखा है कि और हजूर के नस्बत जो है वो कतरे और ऐसा ही बिल्कुल ऐसा ही है तो हजूर जो इम अतई आपने अल्लाह ने अता किया वो मखलूक के मुकाबले में सारे जी बिल्कुल जितनी उनकी जेतें उन पर रसूल को इख्तियार दिया गया फर्क ये है कि लामतनाही ला है उनका कोई शुमार नहीं कोई हद नहीं और नूर सैदी सल्ह का मुतनाही है और बामलूकनाही और दूसरी गुजारिश यह है अकेदाल सल्लाफ कुरान अजीज की तकमील के जिमन में मुकम्मल हुआ है यानी रब्बुल आलमीन जल्ला गैब हो या जो कुछ भी है ये जो कुछ भी अदाफरमाया बदतदरीज जब यह आय मुबारक उतरी उस, उस वक्त अक्रम का इल्म शरीफ कामिल मतलब ये हुआ, हुआ, हुआ कि जैसे जैसे, जैसे आयातें मुबारक नाजिल होती हर एक आयत के अंदर जितने गयुब मुश्तमिल होते थे वो रब्बुल आलमी जल्लाजूर अक्रम सल्हल के लिए सपर्द फरमा देता था इसलिए कि तफसर कुरान अजीज भी रब्बुल आलमी जल्ला नेक्रम सला के लिए अपने जिम्मे करम पर ली है लिहाजा अब अगर कोई बंदा किसी किस्म की कोई ऐसी आयत तलाश करके लाता है

नूर हज़र पुरूष सईदी के अल्मा शरीफा का बयान हमारी अहाीस के अबाब के अंदर कसरत से मौजूद ज़ख़ीर हदीस के अंदर इतने वाक़ मौजूद हैं कि पुरानी अजीज की आयात भी हैं अदीस तैयबा भी हैं कि इसका इनकार करने वाला मैंने शुरू में अर्ज़ किया अकीदा आह इस्लाम का है अगर कोई पुरूष सईदमी सल्ला केम शरीफ का इनकार करता है तो मतलब ये कि यह इस्लाम और आलमीन जल्ल की मंशा और मर्जी के खिलाफ कोई नजरिया पेश कर रहा है जाम सही बुखारी के अंदर इमाम बुखारी ताला ये रिवायत लाए। फरमाती। किताब उस सलाद कीवातरत फरमाती है मैं की खिदमत में हाजिर हुई तो उस वक़्त साहब के राम आलम और रिदवाऩूर की इमामत में नमाज़ अदा कर रहे थे और फ़्र आलम सल्ला अम्मा जी सईद अशर सिद्दीका भी उजरे में नमाज़ अदा कर रही थी मैंने नमा उनकी नमाज शुरू करने से पहले उनसे पूछा कि अभी तो वक्त कोई नहीं नमाज़ का तो ये कौन सी नमाज़ जारी है इस पर अम्मा जी ने इशारता फरमाया कि सूरज गहन है जिसकी नमाज़ अदा की जा रही है अमानी फरमाती मैं भी नमाज़ में शामिल होगी हजरत इसमा नमाज इतनी तवील हुई इतनी तवील के मुझ पर बेहोशी तारी होने लगी जैसे ही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो मैंने आ, पानी पड़ा था पास पकड़ के ना तो अपने सर पर उंडेला अम्मा जी फरमाती जैसे मुझे कुछ होश आया व असना फख्र आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की हमद की और सना की और सना के बाद इरशाद फरमाया कि आज से पहले अगर कोई शय ऐसी कायनात की जो मुझ पर जाहिर नहीं की गई थी वो मब्बुल आलमी जल्ला ने इस मुसल पर मुझ पर जाहिर कर दी है यहाँ तक कि मेरी निगाहों के सामने यहाँ जन्नत भी पेश की गई है और मुझे जहन्नम का मुशाहिदा भी करवाया गया है अब ये ये वो मकाम है अलामा बदरुद्दीन अनी रही तारीख इस्लाम के बहुत बड़े मुहदस हैं उन्होंने इस पर एक कलाम किया मैं जरूरी समझता हूँ कि अगर उसको पेश ना किया जाए तो इस मौजूद से मुतिक यह ज्यादा ठीक हाफिज बदरुद्दीन ऐनी फरमाते हैं कुछ उसूली कलाम करके कुछ ग्रामर के अतबार से कहते हैं जो अल्फाज आए हैं ना ये अमूम पर दलालत करते हैं कि कोई शह भी ऐसी और खुद लफ्ज शयनात की कोई शह खारिज है ही ना जब लफज बोला जाता है ना तो मतलब यह कि सारी अशिया उसके अंदर शामिल हो गई कोई शह खारिज नहीं है क्योंकि सवाल पैदा होता है कि क्या लफ्ज शह के अंदर खुद बारी ताला की जात भी शामिल है मतलब ये हुआ कि लफ्ज शह जिस वक्त फरमा रहे हैं कि हर शहर रबालमी ने आज मुझे दिखाई है तो क्या बारी तला जल्वा ने अपना दीदार भी अताफ फरमाया है हाफिज बदरुद्दीन मुझसे अगर को पूछे ना तो मैं कहूँगा बिल्कुल इसी मकाम पर जहां जन्नत दिखाई जा रही है जहन्नम का मुशाहिदा करवाया जा रहा है कायनात की हर शय दिखाई जा रही है तो रब्बुल आमीन जल्ला अला ने इसी मकाम पर अपनी शया निशान हजूर अक्रम सल्लम को अपना दीदार भी अता फरमाया है इसलिए कि लफ्ज शय से यह खारिज नहीं कोई दलील ऐसी मौजूद नहीं है कि लफ्ज शय से आप बारी जल्ला तलावा की जात को खारिज कर सकें तो मतलब ये हुआ के जितने दिए गए हैं गैब जानता होता तो मैं खैर कसी जमा कर लेता चूंकि मेरे पास खैर कसीब नहीं है वाहिर वा फकर नजर आता है लिहाजा इसका मतलब यह हुआ मैं गैब भी नहीं जानता तो हम यह बात इन्हें समझाने के लिए गुजारिश करते हैं कि आप पुराने अजीज पूरा पड़े पूरा पढ़िए देखिए इसलिए कि इस मकाम पर अगर आप खैर कसीर की नफ़ी करके गैब के इल्म की नफ़ी करते हैं तो खैर कसीर तो रब्बुल आलमी जल्बा अला ने बायदा खुद अपने अरसात में फरमाया है ना आता नकल का उर अबीब अक्रम सला हमने आपको को खैर कसीर यानी कायनात की जितनी भलाइयाँ हैं वो सारी किसारी अता कर दी हैं जहाँ पहले आए मुबारक उतरी उस वक्त तो आर्जी इन किसारी के माने के लिए यानी इजहार के लिए कहा गया था कि हबीब अकरम सल अल वसलम आपके मौजात इतने बड़े बड़े हैं बज़ाहिर कुछ लोग ऐसे जिनके अभी कदम मुस्तकिम नहीं है इस राह के ऊपर कहीं वो गुमराही का शिकार ना हो जाए तो आप आज, अजरा आज जी इनके सारी कहें कि मैं खैर कसीर का मालिक नहीं हूँ अगर खैर कसीर का मालिक होता तो मुझे गैर भी मालूम होता लेकिन एक मकाम वो आया है रबालमीन नेजीज़ में उजूरी के लिए खैर कसीर का एलान कर दिया है जब खैर कसर का ऐलान हो गया है तो मतलब ये हुआ कि रब्बी आला ने गयूब भी सारे के सारेम सल्ला को हताफ़ फरमाए मैं यहाँ जामे तिरम जी की भी एक रिवायत पढ़ देता हूँ हजरत महदिन जबल तदी अल्लाह तला तो फरमाते हैं वसम फजर की नमाज के लिए कुछ देर से तखीर से तशीफ लाए हती व अभी सूरज निकल आता मिश्त के अंदर भी ये रवायत मौजूद है जब सरकार तशीफ लाए एक कही गई तो बदरे जवाज़ूर अक्रम सल्ला ने केरमाई और नमाज मकमल करके इमाम ने फरमाया अपने मकाम पर मौजूद रहना जैसे तुम बैठे हुए हो यहां से जाना नहीं इस पर आज मैं तुम्हें बताता हूं तखिर से क्यों आया फरमाया रात मैंने कुछ देर आराम किया और आराम करने के बाद आ, जितना मेरे लिए मुकद्दर था मैंने नमाज पढ़ी उठकर तो देखा कि दोबारा से फिर मेरी आंख लग गई जैसे ही आंख लगी तो मैं अपने रब के हजूर हाजिर हूं और अपने रब को मैंने आहसन सूरत में देखा तो बारिका जल्वा ने मेरे रब ने मुझसे पूछा हबीबी अक्रम सला बताइए आज मल्ह यानी इसलम किस बारे में किस मसले में इख्तलाफ कर रहे हैं तो मैंने अर्ज किया ला अदरी आज खुद मालूम नहीं यानी मेरे अंदाजे से मालूम नहीं तेरे बताने से मालूम हो जाए तो हो जाए आज खुद मुझे मालूम नहीं तो सरवर आलम सल्ह फरमाते हैं मेरे रब ने अपने शया नान अपना दस्त कुत दस्त बे मेरे दोनों शानों के दरम्यान रखा जिसकी ठंडक मैंने अपने सीने में महसूस की आगे दो दो लफ्ज आए हैं दो अधिसिन एक में है फतेजल इनका कायनात की हर्ष है मुजल्ला मुसफा तो रोशन होकर सामने आ गई और दूसरी रिवायत में है आसमानों और ज़मीनों में जो कुछ भी था उसको मैंने जान लिया कि ईमान वालो ऐसी मुतिक सवाल कभी ना किया करो कि अगर उम, वो तुम पर जाहिर कर दी जाए तो फिर तुम्हें बुरा लगे और खास तौर तो पर उस वक़्त जिस वक्त वक वही नाजिल हो रही है उस वक्त तो बिल्कुल इन चीज़ों का इजहार ना किया करो नूर सईदम अलैहि केरीफ के शरीफ के बारे में उस जमाने के अंदर बाज मुनाफिक ऐसे थे जो शक रखते थे फखरे आलम सल्हैर पर जलवा कुछ तुम पूछना चाहते हो पूछ लो जब तक मैं यहाँ मौजूद हूँ तब तक तुम्हारे हर सवाल का जवाब दूंगा इस पर एक सहाबी रसूल ने खड़े होकर अर्ज उनकी रंगत के बारे में ना उनकी रंगत चूँकि उनके नहीं मिलती थी

और इसी तरह कुरिने अजीज़ ने यहाँ फिर वज़ू अक्रम सला के लिए बयान फ़माए अदरत फ़ारोक़ आज़म रदी अल्ला जब यह कैफ़ियत देखी तो आपने घुटनों के बल बैठ कर या रदीनाबरबा दी वब महमदिन सल अल्ला नबी उम रसूल अकम कल के हम अल्लाह के रब होने पर इस्लाम के दीन होने पर जनाब रसूल गिरामी सल्ला वल्मा के बरहक रसूल होने पर राज़ी हैंज़ूर हम में कोई इस वक्त ऐसा मौजूद नहीं जो आपके पर एतराज़ करता हो वह मुनाफिकी का काम है इसी तरह बहुत बेशुमार रवायात बल्कि मैं यहाँ कुरानी अजीज की एक नस पढ़ देता हूँ उससे जरा दो जुमले जरूर अर्ज करूंगा एक वो आपका सवाल जो आपने फरमाया कि बाज लोग ये बात कहते हैं कि जब गैब जाहिर हो गया गई इमामबिया सल्ला वल्मा पर तो फिर तो गैब ही ना रहा उसको गैब क्यों कहना उसके बारे में हमेशा याद रखना चाहिए ये जब भी गैब का लफ्ज बोला जाएगा तो ये आम लोगों की नस्बत बोला जाएगा यानी जो चीजें अवाम की निगाह से गैब हैं उनको गैब कहकर इमामबिया सल्मा की तरह मनसूब किया जाएगा जाए। अगर आप ये कहें कि जाहिर होने के बाद वो गैब नहीं रहता तो भारी तला जल्लावा की सिफात पर भी इसी तरह हर्फ आएगा क्योंकि उस लिए कुरान अजीज कहते हैं आलिमुल रब्बुल गैब का, आलिम होने का लवस, कुराने अजीज ने बोला अगर आप यही बात वहाँ ले जाएं कि जब गैब आलमीन पर हो गया। तो जिस तरह मतलब ये यह हुआ यहाँ आपको मानना पड़ेगा कि गैब की नस्बत जो है वो दूसरी तरफ यानी आवाम की तरफ करना पड़ेगी इब्राहिम जनाबे इब्राहिम के लिए अल्लाह तबारक वाली फरमाता है हमने आसमानों और जमीनों में जो कुछ अजयात हैं वो सारे के सारे जनाब इब्राहिम आसमाम पर जाहिर किए उन्हें दिखाए आंखों दिखाए इमाम राजी फरमाते हैं ये दिखाने का मकसद ये था कि जिस वक्त आप आसमान की तरफ निगाह उठाते थे ना तो सातों आसमान तक जो मखलूक है अतः के आरस भी कुर्सी भी रबुल ने वो जाहिर कर दिए और जैसे ही आपने निगाह जमीन की तरफ फरमाई ना तो तहत सराह तक जितनी मखलूक है वह सारी की सारी हजरत इब्राहिम आसमाम पर आश्कार फरमा दी मैं ये आज करूंगा बाज लोगों को अभी भी ये शुभा है वो कहते हैं कि ग़ैब नबूवत के मकासिर में से नहीं है, वो इल्ला का जो है जी जी, जी वो कुरानी अजीज की आया मुबारक आलिबी फला अल्लाह गैब का जानने वाला है वो अपना गैब किसी पर भी नहीं करता है अब अलैहि अक्रम चुनीदा है और लोगों में से रसूलों को मुंतब कर लेता है अब जिनकी रसालत मुंतब हो चुकी है रबीन सलाफ मैं आज करूंगा बाज लोग इल्म पढ़ने के बावजूद आज ये बात कहते हैं कि गैब जान लेना ये नबूवत मकासद में से नहीं है ये बहुत बड़ी नबूवत के साथ इसलिए कि कुराने की बेशुमार आयात ऐसी हैं अगर आप ये कहें कि नबूवत के मकासद में से नहीं है गैब का जानना तो उनका इनकार लाजिम आता है यानी माजी के हालात जितने हैं वो सारे के सारे भी तो गैब पर मुश्तमिल है ना तो क्या कुराने अजीज जब कलाम करता तो जोर से ये नहीं फरमाता अभी भी याद फरमाइए वो वक्त कैसा था आपने ये नहीं दाखा क्या आपने ये मुलादा न फरमाया आपने ये मुलाहदा न फरमाया और माजी के वाक्यात को बयान किया जाता है हदरत मूसा का यह वाक़ जिस वक्त तूर का बयान फरमाया तो अभी भी अक्रम सल्ला को मुखातब करके रबुल आलमी फरमाता है महाकुनता भी जानबित आप तो तूर के पास मौजूद नहीं थे आपकी तो विलादत अब हुई है मौजूद न होने के बावजूद आपका इन वाकियात को बयान कर देना यह इस बात की दलील है कि आप नबी बरहक हैं रसूले बरहक हैं। यानी सल्लल्लाहु अलैहि सल्ला मौजूद न हो तब भी अलैहि सल्ला तूर का वाक्य सही बयान फरमाए ये आपकी नबूबत की दलील बनती है तो अब भी अगर कोई बंदा यह कहे की नबूबत के, के मकासद में से नहीं है ना ये के मकासित में से है। अगर आप इससे खाली, हाँ खाली हाँ कर लें तो मतलब ये आपने नबूवत का मान नहीं इस लफ से निकाल दिया और मनसब को इसे खाली कर दिया का तो पर इतला होता है और मैं अपनी जरा दुरुस्तगी हाँ करना चाहूँगा नबी का लफ्ज जो है नबी का जी उसका मतलब है कि खबर देने वाला जी खबर तो गैब की खबर दे अगर गैब की खबर देने वाला ना हो तो फिर तो साफी को भी नबी कहेंगे जी गैब की खबर देने वाला साफी भी तो खबर देता है ना जी, जी बिल्कुल तो उससे मुराद नबी जो है वो तो उसका मतलब ही गैब की खबर देने वाला होगा